सुना क्या? हाथी की याददाश्त तो गजब की होती है। चलो और मस्ती भरी बातें जानते हैं। हाथी तो जमीन पर रहने वाले सबसे मोटे जानवर हैं। उनके कान इतने बड़े हैं कि पंखे जैसा हिलाते हैं वो। और जानते हो, एक बार में 5 लीटर पानी पी सकते हैं अपनी सूंड से। हाथी बहुत मिलनसार होते हैं, अपने परिवार के साथ खूब टाइम बिताते हैं और यारी भी जिंदगी भर चलती है। सूंड में 40,000 मसल्स होती हैं, सोचो। सूंघने से लेकर खाने और खेलने तक सब काम करते हैं वो। और लो जी, हाथी अपने साथियों के मरने पर रोते भी हैं। कमाल है ना? तो अगली बार हाथी देखो तो ये बातें याद रखना और दोस्तों को भी बताना। और ऐसे ही मजेदार जानवरों के बारे में जानने के लिए सब्सक्राइब करो हमें। शुक्रिया।